दोस्तों सबसे पहले आपको ड्राई फ्रूट को फ्राई कर लेना है, चाहे वो तेल हो या घी हो रिफाइंड हो, जिसमें आप पीछे बाद बर्तन में घी डाल लेना है और उसमें अपनी सिवैयाँ या सीनी बोलते हैं उसको फ्राई करना है। उसको अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि वो ब्राउन ना हो जाए, उसमें दूध डाल देना है और उसके बाद उसमें जब तक दूध में उबाल ना आ जाए जब तक उसको गर्म फ्लेम पर रखना है। जब आपको लगने लगे दूध में अच्छा उबाला और गाढ़ा बना गया तो आप उसमें अपने फ्राई किए ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं और केसर वेसर जो आपको जो आपको अच्छा लगे उन सबको डालकर फिर अच्छे से उसको मिलाएं, मिक्स करें जिससे वो सारा मिल जाए। आप उसमें स्वाद अनुसार अपनी चीनी मीठा डाल सकते हैं जो आपको अच्छा, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनकर तैयार हो गई। आप भी अपने घर पे बना सकते हैं, उसी तरह खा सकते हैं।